सबसे पहले मेरी वीडियो देखने के लिए मेरा चैनल सब्सक्राइब करें और इस बेल के आइकॉन पर भी क्लिक करें। हेलो दोस्तों, आज हम लेके आए हैं टीवी की जो ये किट है, ये टीवी की किट है और इसकी जो सप्लाई है वो ख़राब हो चुकी है। जो कि इसका यहाँ पर मोसपेड ये STR लगा होता है। इसका नंबर मैं आपको दिखाना चाहता हूँ। ये है 0765 RT। दोस्तों इसका नंबर आप देख सकते हो, जबकि ये मेरे पास अभी नहीं है, तो मैं इसकी जगह कुछ और पा सकता हूँ। उसके लिए ये मेरे पास ये एक मल्टी सप्लाई है। इस सप्लाई को आप किसी भी LCD DVD या DTH कार्ड सप्लाई या टीवी सप्लाई में लगा सकते हो। ये हर सप्लाई में लग जाता है और इसका लगाने का तरीका है मैं आपको बताता हूँ। जो कि इसका ये STR था, ये ख़राब हो चुका है और अब हम इसको लगा के आपको दिखाते हैं। तो दोस्तों सबसे पहले हमको ये ब्लैक वायर है, ये हमने यहाँ ग्राउंड पे लगानी है। ये इसका ग्राउंड है, तो हमने इसको ग्राउंड पे यहाँ लगानी है। और जो ये लाल तार है, इस लाल तार को हमने यहाँ पर STR के जहाँ पर ये 250 वोल्टेज 220 वोल्टेज यहाँ पर आते हैं, वहाँ लगाना है। जो MPS के अंदर से वायर आती है 250 वोल्टेज, यहाँ STR के यहाँ 250 वोल्टेज आते हैं, वो हमने यहाँ पर लगानी है। और जो ये हरी वायर है, ये हमारी रेगुलेटर की होती है, जो कि सप्लाई कम ज़्यादा करने के लिए यहाँ पर एक कपलर लगा होता है। ये कपलर लगा होता है, ये कपलर की एक वायर होती है नेगेटिव और ये होती है पॉजिटिव। आपको जो ये पीछे सर्किट है वो उतार देना और ये यहाँ पर लगा देनी है। ये हमने यहाँ पर लगा दिया है। अब हम इसको आपके सामने ऑन करके दिखाते हैं कि जो वोल्टेज हैं वो वोल्टेज हम आपको दिखाते हैं। ये हमारे पास मल्टीमीटर है। मल्टीमीटर के द्वारा हम आपको ये सप्लाई दिखाते हैं चेक करके। एक यहाँ पर नेगेटिव रख लेना है और दूसरी वायर है जो उसको हमने यहाँ पर पॉजिटिव पर रख देना है। ये हमारे यहाँ पर हमारे पॉजिटिव वोल्टेज हैं, तो मैं यहाँ पर इसको अभी हम इसको सप्लाई देंगे। पहले हम इसकी वायर लगा लेते हैं। ये हमने वायर लगाया और हम इसको यहाँ पर, ये हमारे मीटर है और हम अब इसकी सप्लाई आपको चेक करवाते हैं। यहाँ पर 110 वोल्टेज आते हैं, जो कि ये हमारे 110 वोल्टेज यहाँ पर आ चुके हैं। ये हमारे 110 वोल्टेज यहाँ पर आ चुके हैं। आप इसको इसी सप्लाई से कम ज़्यादा भी कर सकते हो। इसी प्रीसेट से आप, इसके अंदर ये प्रीसेट दिया हुआ है, इससे आप अपनी सप्लाई कम ज़्यादा कर सकते हो। वो देखो हमारी सप्लाई कम ज़्यादा होती है। तो दोस्तों यदि आपके पास कोई भी सप्लाई है, टीवी की है, LCD की है, किसी की भी है, आपका जो STR आपको नहीं मिल रहा, जो STR होता है वो नहीं मिल रहा, तो आप ये सप्लाई लगा दीजिए। बहुत ही कामयाब सप्लाई है, खराब होने का बहुत ही कम चांसेस है। ये सप्लाई लगा दीजिए तो आपका जो टीवी है वो ठीक हो जाएगा। थैंक यू दोस्तों।